इस वक्त मैं अपने कैंप में बैठा हूँ। ये इसकी विंडो है। बाहर बहुत ही ज़बरदस्त बादल हैं। ये देखें मेरा कैंप का ऊपर वाला मंज़र। ये मैंने जैकेट्स वगैरह रखी है, जैकेट है, शर्ट है और कुछ चीज़ें। ये मेरा बैग है, बैग्स भी इसमें रखे हुए हैं। कैंप के अंदर बैठा हूँ। बाहर मौसम बहुत ज़बरदस्त है। इस वक्त धूप नहीं है बल्कि बादल है और ठंड भी है। बाहर कैंप के अंदर ठंड नहीं है। ज़बरदस्त, बहुत ज़बरदस्त कैंप है, मज़ा आ गया। हम सब के अलग अलग कैंप्स हैं, बाकी दोस्तों के अलग कैंप हैं, वो अपने अपने कैंप्स में बैठे हुए हैं और मैं अपने कैंप में हूँ। फुल एंजॉयमेंट है, एक्सीलेंट। ये गंगा चोटी बहुत प्यारी जगह है। इधर बहुत ऊंचे ऊंचे पहाड़ हैं और हाइट भी 10,000 के राउंड अबाउट, 10,000 फीट के राउंड अबाउट है और ऑक्सीजन लेवल भी यहाँ पे कम है।